हेलो फ्रेंड्स, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आई एम योर होस्ट श्रीकांत भारद्वाज एंड यू ऑल आर वेलकम इन भारद्वाज क्लासेस। टुडे वी विल बी डूइंग नॉन फ्लो और द फ्लो सिस्टम वर्क फॉर द वेरियस प्रोसेसेस। सो लेट स्टार्ट। प्रोसेस दैट वी आर हैविंग हियर इज कॉन्स्टेंट वॉल्यूम आइसोफोरिक, ऑल्सो नोन एज आइसोमेट्रिक प्रोसेस। नाउ we all know that for a closed system we are having the formula w is equals to integration p dv। चलिए इसको हम लोग फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं। नाउ जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इट इज अ कॉन्स्टेंट वॉल्यूम ऑल्सो नोन एज आइसोकोरिक और आइसोमेट्रिक प्रोसेस। इन दिस वॉल्यूम इज इक्वल्स टू कॉन्स्टेंट and if volume is constant it implies that the dv will be equals to zero। so putting this value in the first equation what we will get, we will get w is equals to zero। remember it's very very important, ye bahut important hai, non flow or a closed system the thermodynamic work will always be zero। It will always be zero। So let me write this, that constant volume closed system, constant volume closed system work is always zero। okay, remember this thing, it's very very important। now moving to the second one, that is constant pressure isobaric or isothermic process। before this if you want to locate constant volume process then it can be done, let me say that this is a PV diagram। okay, इसको हम लोग एक पीवी डायग्राम मान लेते हैं एंड दिस इज योर प्रेशर एंड इट विल बी योर वॉल्यूम। तो कांस्टेंट वॉल्यूम मींस अ कांस्टेंट लाइन। ओके, सो लाइक दिस इट इज रिप्रेजेंटिंग यू वॉल्यूम इज इक्वल्स टू कांस्टेंट। इट मे बी दैट यू आर मूविंग फ्रॉम स्टेट वन टू स्टेट टू। ओके, सो प्रोसेस वन टू टू हियर इज योर कॉन्स्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस। नाउ मूविंग फर्दर, कॉन्स्टेंट प्रेशर और द आइसोबारिक और द आइसोपियस्टिक प्रोसेस। अगर हम कॉन्स्टेंट प्रेशर की बात कर रहे हैं तो इट विल बी वेरी वेरी सिंपल, लाइक हियर प्रेशर विल बी कॉन्स्टेंट। If pressure is constant, this implies that dp will be equals to zero। So putting this value in the first equation, what is the first equation? That w is equals to integration p dv। Okay, let me again have a pv diagram। This is the PV diagram। Again we are having here pressure and this will be the volume। So in this PV diagram how we can locate constant pressure line। So this will be your constant pressure line, fine। Process, let me take process 1 to 2 only, 1 to 2, this is your constant pressure line। Okay, now as we have said when pressure is constant, but in this 1 to 2 process you can see that
the corresponding volume. Let me take the corresponding volume V1 and the corresponding volume V2. So in the PV diagram, the area onto the volume X will provide you the work. So this is the work that we are obtaining. ये वो वर्क है जो हमें यहाँ पर मिल रहा है कॉन्स्टेंट प्रेशर या आइसोबारिक या आइसोपियास्टिक प्रोसेस. ठीक है, सिंस आर पी इज कॉन्स्टेंट सो इट विल बी पी इंटीग्रेशन अप्लाइंग द लिमिट 1 to 2 इंटू डी वी एंड इट विल गिव अस पी V2 माइनस V1. So, for a constant pressure or the isobaric or the isopiezoelectric, we can say that the W work done is P V2 minus V1. ध्यान रखिएगा यहां पर work done क्या होता है P V2 minus V1 और its area on the PV diagram. Always remember, हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब कभी भी हम लोग जो है क्लोज सिस्टम में काम करते हैं तो क्लोज सिस्टम में जो एरिया होता है पीवी डायग्राम का वो एरिया आपको जो है वर्क डन देगा. रिमेम्बर इसको भूलिए नहीं. नाउ मूविंग टू द कॉन्स्टेंट टेम्परेचर और द आइसोथर्मल. लेट अस हैव अ सिंपल टीएस डायग्राम हियर. दिस इज टेम्परेचर एंड दिस इज योर एंट्रोपी एस. कॉन्स्टेंट टेम्परेचर और आइसोथर्मल दैट इज टेम्परेचर इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. ओके, नाउ अगेन दिस सिंपल स्ट्रेट लाइन फ्रॉम प्रोसेस 1 to 2 दिस विल रिप्रेजेंट यू द टेम्परेचर कॉन्स. ओके, remember that we are calculating here constant temperature or the isothermal process work done in a closed system or is closed system mein bhi hum log jo hai reversible process ke bare mein baat karenge. Jaisa ki maine kaha ki temperature is equals to constant, again for an ideal gas we can write here that PV is equals to MRT. ओके, आइडियल गैस के लिए हम सबको मालूम है कि PV इज इक्वल टू MRT. यहां पर M मास होता है, R गैस कॉन्स्टेंट एंड T टेम्परेचर. नाउ देखिए M तो मास पहले से कॉन्स्टेंट है, R अगेन अ कॉन्स्टेंट और T टेम्परेचर आपने कॉन्स्टेंट कर दिया. तो फ्रॉम दिस वी कैन राइट that PV is equals to constant. हम लोग mention कर सकते हैं कि PV is equals to constant and from this P1 V1 is equals to P2 V. ठीक है, P1 V1 is equals to P2 V. ठीक है, we can also write that P is equals to C by V. इसको हम फर्स्ट इक्वेशन मान लेते हैं. ठीक है, नाउ क्लोज सिस्टम रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए अगेन वी ऑल नो दैट W इज इक्वल्स टू इंटीग्रेशन पी डी वी एंड वी आर हैविंग इंटीग्रेशन C by V इंटू डी वी 1 to 2 लिमिट लगा लेते हैं प्रोसेस 1 to 2 में क्योंकि हम लोग काम कर रहे हैं. तो यहां से C कॉन्स्टेंट है क्योंकि तो C आपने बाहर निकाल लिया एंड यू आर हैविंग 1 to 2 dV by V अप्लाइंग इंटीग्रेशन इट विल बी ln इंटीग्रेशन एंड
putting the limit, we can write here ln v2 minus ln v1. ओके यहां पर हमने लिमिट भी अप्लाई कर दिया है. ln का मतलब क्या है, दैट इज log टू द बेस e. ठीक है, तो दिस विल गिव अस व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस c हियर. अगर हम बात करें कांस्टेंट के बारे में, तो वी कैन पुट दिस c कांस्टेंट टू बी इक्वल्स टू एम आर टी. तो इट इज एम आर टी ln v2 माइनस ln v1. ठीक है, ध्यान रखिएगा यहां पर कंडीशन हम लोगों ने अप्लाई किया हुआ है कि इट्स अ आइसोथर्मल रिवर्सिबल प्रोसेस इन अ क्लोज सिस्टम. ये कंडीशन है यहां पर, आइसोथर्मल रिवर्सिबल प्रोसेस इन अ क्लोज सिस्टम. ओके, नाउ दिस एम आर टी यू कैन राइट इट एज P1 V1 ln V2 by V1. ठीक है, क्योंकि log m माइनस log n क्या होता है, log m by n, सो इट इज ln V2 by V1. फाइनली वी कैन राइट हियर दैट वर्क डन फॉर आइसोथर्मल. ओके, वर्क डन फॉर ए आइसोथर्मल प्रोसेस इज इक्वल टू पी वन वी वन एल एन वी टू बाय वी वन. ओके, रिमेंबर दिस. ठीक है, चलिए तो अब नेक्स्ट की तरफ मूव कर लेते हैं. नेक्स्ट वी आर हैविंग एडियाबैटिक प्रोसेस. नाउ व्हाट इज दिस एडियाबैटिक प्रोसेस, अगर हम बात करें सिंपल सी बात है, एडियाबैटिक प्रोसेस इज दैट प्रोसेस इन विच देयर इज नो हीट ट्रांसफर बिटवीन द सिस्टम एंड द सराउंडिंग. सो लेट अस राइट अ प्रोसेस इन विच there is no heat transfer from the system or to the system is known to be as adiabatic process. Okay, so what is adiabatic process? A process in which there is no heat transfer from the system or to the system is known as adiabatic process. So, na to system mein heat enter karega और ना ही सिस्टम से हीट बाहर जाए. इसको वी कैन ऑल्सो राइट लाइक दिस दैट डी डैश क्यू विल बी इक्वल टू जीरो. ध्यान रखिएगा ये डैश का मतलब क्या है, कि एज ए पाथ फंक्शन. ओके, ये जब थर्मोडायनेमिक्स में अगर कहीं भी आपको डी डैश लिखा हुआ मिलेगा मेरी इसमें वीडियोस में, तो उसका मतलब है कि वो पाथ फंक्शन है. तो डी डैश क्यू इज इक्वल टू जीरो. रिमेंबर दिस थिंग, हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर कहीं पर भी एडियाबेटिक प्रोसेस है तो वहां पर क्या होगा, डी डैश क्यू जीरो हो जाएगा. नाउ वी ऑल नो दैट टीपी बाय सीवी इज इक्वल्स टू गामा, एंड दिस गामा हियर इज नोन एज एडियाबेटिक प्रोसेस. गामा क्या है यहां पर, एडियाबैटिक प्रोसेस है, एंड गामा की वैल्यू हमेशा वन से ज्यादा होती है. रीजन बहुत सिंपल है कि सीपी की वैल्यू हमेशा सीवी से ज्यादा है. चलिए तो अब एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या वर्क डन है वो थोड़ा सा कैलकुलेट कर लेते हैं हम लोग. ये एडियाबैटिक प्रोसेस में जो वर्क डन रहेगा, एंड वन मोर थिंग, आप सबको पता होगा कि
पीवी रेज टू द पावर गामा इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट, इसको हम फर्स्ट इक्वेशन मानते हैं। ठीक है, पीवी रेज टू द पावर गामा इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट फर्स्ट इक्वेशन है। सेकेंडली वी ऑल्सो नो दैट डब्ल्यू इज इक्वल्स टू इंटीग्रेशन 1 to 2 प्रोसेस मान लीजिए पी डी वी। ठीक है, तो अगर हम यहां पर पी की वैल्यू निकालें इस फर्स्ट इक्वेशन से, तो फ्रॉम दिस फर्स्ट इक्वेशन पी विल बी इक्वल टू सी बाय वी रेज टू द पावर गामा, राइट ना। तो 1 to 2 सी बाय वी रेज टू द पावर गामा इंटू डी। ठीक है, नाउ इसको फर्दर सॉल्व करते हुए सी कांस्टेंट है बाहर निकाल लेते हैं, 1 to 2 एंड वी रेज टू द पावर माइनस गामा डी, पावर को ऊपर ले गए हैं और कुछ ज्यादा नहीं किया। ठीक है, तो वी रेज टू द पावर माइनस गामा। नाउ अप्लाइंग इंटीग्रेशन सी वी रेज टू द पावर माइनस गामा प्लस 1 अपॉन माइनस गामा प्लस 1, सिंपल इंटीग्रेशन आपको याद होगा एक्स रेज टू द पावर एन का। ठीक है, लिमिट लिमिट लगा देते हैं, अभी लिमिट हमने अप्लाई नहीं किया है 1 to 2। अगर हम इसे अब फर्दर सिंप्लीफाई करें तो गामा क्या है, एडियाबेटिक इंडेक्स है, तो हम गामा को भी बाहर निकाल लेते हैं, तो सी अपॉन माइनस गामा प्लस 1। ठीक है, रेस्ट अप्लाइंग द लिमिट वी टू माइनस गामा प्लस 1 माइनस वी 1 रेज टू द पावर माइनस गामा प्लस, ये लिमिट लगाने के बाद में आपके पास में। ठीक है, ओके, नाउ फ्रॉम दिस फर्स्ट इक्वेशन, जो ये हमारे पास में यहां पर फर्स्ट इक्वेशन है, अगर मैं इसी फर्स्ट इक्वेशन से 1 to 2 प्रोसेस में काम कर रहा हूं, देन आई कैन राइट हियर दैट पी वन इज इक्वल टू सी इंटू वी रेज टू द पावर माइनस गामा। हमने कुछ नहीं किया है, जो पी इज इक्वल टू सी वी रेज टू पावर गामा था ना, पावर को ऊपर शिफ्ट कर दिया, तो ये 1 के लिए बन जाएगा फॉर स्टेट 1। सिमिलरली अगर आप स्टेट 2 के लिए चाहें तो वी कैन राइट लाइक दिस, पी टू इज इक्वल टू सी वी टू रेज टू द पावर माइनस गामा, ये इसके लिए बन जाएगा। ठीक है, चलिए तो बाकी काम कर लेते हैं। नाउ पी वन और पी टू की वैल्यू मेरे पास में है, जो सी है ना इस सी को ब्रैकेट के अंदर हम लोग सेंड कर देते हैं, इस सी को ब्रैकेट के अंदर जब आप सेंड करेंगे, यू आर हैविंग हियर 1 अपॉन माइनस गामा प्लस 1। ठीक है, और ब्रैकेट के अंदर सी वी टू रेज टू द पावर माइनस गामा इंटू वी, जो ये पावर में माइनस गामा प्लस 1 है ना, ब्रेक कर लिया है, तो इट विल बी वी टू रेज टू पावर माइनस गामा इंटू वी टू। ठीक है, माइनस सिमिलरली सी वी वन रेज टू पावर माइनस गामा इंटू वी वन। अब देखिए जरा यहां से देखिए ऊपर से, सी वी टू रेज टू पावर माइनस गामा क्या है, पी टू है, और सी वी वन रेज टू पावर माइनस गामा क्या है, पी वन है। तो यहां से जब आप वैल्यू पुट करेंगे तो डब्ल्यू इज इक्वल टू 1 अपॉन माइनस गामा प्लस 1 एज इट इज, एंड हियर पी टू इंटू वी टू माइनस पी वन इंटू वी वन।
अब नेगेटिव साइन से अगर मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा यहाँ पर, P1 V1 माइनस P2 V2 अपॉन गामा माइनस वन। ओके, दिस इज गामा। तो दिस इज द फॉर्मूला फॉर द वर्क डन फॉर एन एडियाबेटिक प्रोसेस, ध्यान रखिएगा। ओके, क्लोज सिस्टम, रिवर्सिबल एंड एडियाबेटिक। ओके, मैं यहां पर एक नोट भी आप लोगों के लिए मेंशन कर देता हूं, ठीक है? चलिए, तो एक नोट लिख देते हैं। तो नोट क्या है, द अबव इक्वेशन इज वैलिड फॉर क्लोज्ड एंड रिवर्सिबल, द अबव इक्वेशन इज वैलिड फॉर क्लोज एंड रिवर्सिबल एडियाबेटिक सिस्टम, ठीक है? और इसमें ध्यान रखिएगा आप हमेशा जो है कि अगर हम एडियाबेटिक के बारे में बात कर रहे हैं तो एडियाबेटिक सिस्टम में, रिमेम्बर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है कि एडियाबेटिक सिस्टम में क्या होता है, D-Q इज इक्वल टू जीरो, दैट इज द चेंज इन हीट जीरो है हमेशा एडियाबेटिक में। ना तो सिस्टम से हीट बाहर जाएगी और ना ही सिस्टम में आएगी, तो D-Q इज इक्वल टू जीरो बट D-W इज नॉट जीरो, यानी कि वर्क ट्रांसफर होगा, ठीक है? चलिए, अब मूव करते हैं पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस के बारे में। अगर हम पॉलीट्रॉपिक के बारे में बात करें, एडियाबेटिक में और पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में क्या डिफरेंस है, पहले बात समझिएगा कि जो पॉलीट्रॉपिक है प्रोसेस, इस प्रोसेस में हीट ट्रांसफर भी होता है और वर्क ट्रांसफर भी होता है, ये मेजर डिफरेंस है। पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस, इन अ पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस देयर इज बोथ हीट एंड वर्क ट्रांसफर, बट इन एन एडियाबेटिक प्रोसेस देयर इज ओनली वर्क ट्रांसफर, रिमेंबर दिस। अब बच्चों को कुछ इसमें डाउट भी होता है जनरेट कि पॉलीट्रॉपिक है और ये आपका जो है आइसोलेटेड है, ये तीनों प्रोसेस में बच्चे को थोड़ा सा डाउट जनरेट होता है कि हम पॉलीट्रॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, आइसोलेटेड कैसे हम इसको डिफ्रेंशिएट करें। तो देखिए, डिफ्रेंशिएट करना जो है इट्स वेरी वेरी सिंपल, डिफ्रेंशिएट करना कोई भी मुश्किल नहीं है। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इन अ पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस देयर इज बोथ हीट एंड वर्क ट्रांसफर, बट इन एन एडियाबेटिक प्रोसेस देयर इज ओनली वर्क ट्रांसफर। ओके, और मैं यहां मेंशन करता हूं, इन एन आइसोलेटेड सिस्टम देयर इज नो हीट ट्रांसफर, नो हीट ट्रांसफर एंड जस्ट अ मिनट, देयर इज नो हीट ट्रांसफर एंड वर्क ट्रांसफर।
ओके तो ध्यान दीजिएगा, रिपीट कर देते हैं थोड़ा सा। पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस वो प्रोसेस है जिसमें हीट और वर्क दोनों ट्रांसफर होता है। एडियाबेटिक प्रोसेस वो प्रोसेस है जिसमें फिर प्रोसेस वर्क ट्रांसफर होता है, हीट ट्रांसफर नहीं होता। बट आइसोलेटेड सिस्टम वो सिस्टम है जिसमें ना तो हीट ट्रांसफर है और ना ही वर्क ट्रांसफर, इतना आपको ध्यान रखना। ठीक है, जिस तरह से हमारे पास में एडियाबेटिक इंडेक्स होता है, सिमिलरली हमारे पास में पॉलीट्रॉपिक इंडेक्स भी होता है जिसको हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, एंड एन इज नोन एज योर पॉलीट्रॉपिक, एन इज नोन एज योर पॉलीट्रॉपिक इंडेक्स। ठीक है, और एक इम्पोर्टेंट चीज है, एन की वैल्यू लेस देन गामा होती है बट ग्रेटर देन वन, यानी कि जो आपके पास में पॉलीट्रॉपिक इंडेक्स है वो एडियाबेटिक इंडेक्स से तो कम होगा बट वन से ज्यादा होगा। बाकी अगर हम इसके भी वर्क डन के फॉर्मूले के बारे में बात करें तो सिंपल है, दैट इज पी वन वी वन माइनस पी टू वी टू अपॉन एन माइनस वन हो जाएगा। बस दिस इज द ओनली डिफरेंस, जहां पर आप वहां एडियाबेटिक इंडेक्स यूज कर रहे थे, यहां पर आप जो है पॉलीट्रॉपिक इंडेक्स। ठीक है, चलिए तो अब बात कर लेते हैं हाइपरबोलिक प्रोसेस के बारे में। बहुत ही कंफ्यूजन होता है लोगों को कि आइसोथर्मल प्रोसेस क्या है या हाइपरबोलिक क्या है, दोनों सेम है या दोनों अलग हैं। अब हम इसके बारे में अगर बात करते हैं तो देखते हैं जरा कि सबसे पहले एक जो है पीवी डायग्राम इसका बना लेते हैं हम लोग हाइपरबोलिक के लिए। ओके तो ये हमारा प्रेशर एक्सिस और ये वॉल्यूम एक्सिस। देखिए, जो हमारा हाइपरबोलिक है प्रोसेस, उसका ये कहना है कि प्रोडक्ट ऑफ पीवी इज ऑलवेज कांस्टेंट। रिमेंबर दिस थिंग, प्रोडक्ट ऑफ पीवी इज ऑलवेज कांस्टेंट। इट मीन, मैं मेंशन कर देता हूं आप लोगों के लिए, अ प्रोसेस इन विच द गैस इज हीटेड और एक्सपेंडेड इन सच अ वे दैट द प्रोडक्ट ऑफ इट्स प्रेशर एंड वॉल्यूम रिमेन्स कॉन्स्टेंट। ओके, तो हाइपरबोलिक क्या है? हाइपरबोलिक प्रोसेस इज अ प्रोसेस इन विच द गैस इज हीटेड और एक्सपेंडेड इन सच अ वे दैट द प्रोडक्ट ऑफ इट्स प्रेशर एंड द वॉल्यूम रिमेन्स कॉन्स्टेंट। ठीक है, इसमें हम कुछ पॉइंट्स और ऐड भी कर सकते हैं। हाइपरबोलिक प्रोसेस इज गवर्न्ड बाय द बॉयल्स लॉ। इट इज गवर्न बाय द बॉयल्स लॉ। जैसा कि मैंने कहा भी था आपसे कि पी वी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट। ठीक है, यही तो है बॉयल्स लॉ। इट इज मियरली थ्योरिटिकल, इट इज मियरली अ थ्योरिटिकल के एंड
इट्स प्रैक्टिकल एप्लीकेशन इज आइसोथर्मल, आइसोथर्मल प्रोसेस. ओके, सो अ हाइपरबोलिक प्रोसेस इज गवर्न बाय द बॉयल्स लॉ, दैट इज पीवी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. इट इज मियरली अ थ्योरेटिकल केस एंड इट्स प्रैक्टिकल एप्लीकेशन इज आइसोथर्मल प्रोसेस. तो अगर हम इसे पीवी डायग्राम में रिप्रेजेंट करना चाहें तो इट विल बी रिप्रेजेंटेड लाइक दिस. From 1 to 2, the PV is equal to constant. ठीक है. Now moving to isentropic process, अगर हम बात करें, देखिए isentropic process की अगर हम बात करना चाहें तो isentropic process is that process in which the entropy is constant. आइसेंट्रोपी में क्या होता है, एंट्रोपी कांस्टेंट होता है, यानी कि चेंज इन एंट्रोपी विल बी जीरो. इट इज एज सिंपल एज, एंट्रोपी चेंज जीरो रहेगा. तो इन थर्मोडायनेमिक्स एन आइसेंट्रोपिक प्रोसेस इज एन आइडलाइज थर्मोडायनेमिक प्रोसेस दैट इज बोथ एडियाबैटिक एंड रिवर्सिबल. द वर्क ट्रांसफर ऑफ द सिस्टम आर फ्रिक्शनलेस एंड देर इज नो हीट ट्रांसफर, नो नेट ट्रांसफर ऑफ द हीट ऑफ द मेटल. ठीक है, हमेशा जैसे कि यू ऑल नो दैट, एज यू ऑल नो दिस दैट डी डैश क्यू इज इक्वल टू टी डी एस. इफ द प्रोसेस इज एडियाबैटिक देन दिस डी डैश क्यू विल बी जीरो. तो जीरो इज इक्वल टू टी डी एस. एंड फ्रॉम हियर वी कैन से दैट, हम कह सकते हैं कि द एंट्रोपी इज कितना, द एंट्रोपी इज. बट ध्यान रखिएगा, एवरी रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस इज आइसेंट्रोपिक. मैं रिपीट कर देता हूँ कि एवरी रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस इज आइसेंट्रोपिक. बट ऐसा नेसेसरी नहीं है कि एवरी आइसेंट्रोपिक प्रोसेस इज रिवर्सिबल. माइंड दिस थिंग, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हर रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस तो आइसेंट्रोपिक होता है, बट एवरी आइसेंट्रोपिक प्रोसेस रिवर्सिबल एडियाबेटिक नहीं होता. इट मे और मे नॉट, दोनों पॉसिबिलिटी. यानी कि कहने का मतलब है कि इरिवर्सिबल प्रोसेस को भी आप आइसेंट्रोपिक प्रोसेस कह सकते हैं. इट सिंपल है टीएस डायग्राम पर. ओके, तो ये टेम्परेचर एंट्रोपी डायग्राम है और एंट्रोपी इज कॉन्स्टेंट, सो इट इज लाइक इट. ओके, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस इज दैट प्रोसेस इन विच द एंथैल्पी इज कॉन्स्टेंट. ठीक है, यानी कि डी एच इज जीरो. तो आइसेंटैल्पिक प्रोसेस कैरेक्टराइज बाय द कॉन्स्टेंट एंथैल्पी ऑफ द सिस्टम. इट इज अ स्पेशल केस ऑफ द इरिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस इन विच नो एक्सटर्नल वर्क इज एक्सपेक्टेड. दस द वर्क डन इन एन आइसेंटैल्पिक प्रोसेस इज ऑल्सो जीरो. रिमेंबर, आइसेंटैल्पिक प्रोसेस का सिंपल सा मतलब है कि जहां पर एंथैल्पी क्या हो जाए, जीरो हो जाए. एंड जैसा कि हम सबको मालूम है ये भी कि डी एच इज इक्वल टू एम सी पी डी. ओके, आई होप सो कि आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ processes, their work done, clear hua hoga. If you have got any type of doubt, any sort of doubt, then you all are requested to please mention in the comment. Okay, thank you very much. I hope so you like this video. Please share among your friends. Thanks a lot.